सो हे व्हाट्स अप गाइस, कैसे आप लोग। वेलकम टू फर्स्ट वीडियो ऑफ नॉट के गेमिंग। तो आज वो घड़ी है जो हम करने वाले हैं पोकेमॉन कार्ड की अनबॉक्सिंग, और उसका नाम है टेम्परल फोर्सेस। सो लेट्स स्टार्ट। ये अपना पोकेमॉन कार्ड का पैकेट। आ जाओ। लेट्स गो। ठीक है, पैकेट को अब उसको साइड में रखते हैं। वन फ्रॉम बैक। चलो 3 2 1। फर्स्ट है रेडी ड्रैगो वी स्टार, जिसकी एचपी है 2। दूसरा है फोर्ट्रेस EX 270 HP। ओह शिट, लाइक एंड रॉक EX निकल गए, जिसकी एचपी है 260 गाइस। और दूसरा है क्वावल EX, जिसकी एचपी है 320। व्हाट, लेट्स गो। बाय द वे, जो भी चैनल पे नया, लाइक से सब्सक्राइब करके जाना। ओमस्टार V 190 HP। मोइल V HP 200। ओह लेट्स गो। वापस एक और रेयर कार्ड, Arceus V स्टार 280 HP का। जूम इन। लेट्स गो। ओह, Meowscarada EX 310 HP। व्हाट, 100 प्लस। शिट, आजा एक बार सारे कार्ड्स को देख लेते हैं। फर्स्ट अपना रेडी ड्रैगो भी है वी स्टार, फोर्ट्रेस EX, लायरॉक EX, क्वेवल EX, ओमस्टार V, मोइल V एंड Arceus V स्टार। देख सकते हो। Meowscarada EX 310 HP 310। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय।